सुलिमान के सुरिष्टगी अधियाए साथ हे कुलिन पूरुष की पुत्री तेरे पाउं जूतियों में क्या ही सुन्दर है तेरी जांगु की गोलाई ऐसे गहनों के समान हैं जिनको किसी निपून कारिगर ने बनाया हूं तेरी नाभी गोल कटोरा है जो मसाला मिले हुए दाखमदु से पुर्ण हो तेरा पेट गहु के ढेर के समान है जिसके चहु और सोसन के फूल हो तेरी दोनों चातिया मुरुगनी के दो जुड़वे बच्चों के समान है तेरा गला हातिदात का गुमट है तेरी आखे हेश्पून के उन कुंडों के समान है जो बत्र पिम के फाटक के पास है तेरी नाख लबान उनके गुमट के तुल्ले है जिसका मुख दमिश्क की ओर है तेरा सिर तुझ पर करमिल के समान है और तेरे सर के लटके हुए बाल अरगवानी रंग के वस्तर के तुल्ले है राजा उन लटाओं में बंधुआ हो गया है हे प्रिया तुझ आनंद प्रमूत के लिए कैसी सुन्दरी और कैसी मनोहर है तेरा डील डौल खजूर के तुल्ले है तेरी चातिया अंगुर के गुच्छे के समान दिख पड़ती है मैंने कहा मैं इस खजूर पर चड़कर उनकी डालियों को पकड़ूंगा तेरी चातिया अंगुर के गुच्छे हो और तेरी श्वास का सुगंद सेबो के समान हो और तेरा मुखडा उत्तम दाखमधू के समान हो जो मेरे प्रेमी की ओर सिधी बहती चले जाती है और खाने वालों के ओठो पर से धिरे धिरे बह जाती है मैं अपने प्रेमी की हूँ और उसके लालसा मेरी ओर नित बनी रहती है है मेरे प्रेमी चल हम खेतों में निकल जाए और गाओं में राद बिताए फिर सवेरे उठकर दाख की बारियों में चले और देखे कि दाखलता में कली लगी है और उसमें फूल खिले है और अनारफुले है वा नहीं वहां मैं तुझको अपना प्रेम दिखाऊंगी दोदा फलो की सुगंध आ रही है और हमारे दोरों पर क्या नए क्या पुराने सब भाती के उत्तम फल है जो मैंने ही मेरे प्रेमी के लिए इकठे कर रखे है